गलत कुर्सी पर नहीं बैठना चाहिए। राउंड 1, क्या सभी ने अपनी चेयर चूज कर ली है? 3 काउंट करते बैठेंगे। 3, 2, 1। राउंड 2, क्या सबने अपनी चेयर चूज कर ली है? हाँ। 3 काउंट पर बैठना है। 3, 2, 1। छी, ये क्या है? मैं चिपक गया हूँ, कोई बचाओ। फाइनल राउंड, क्या तुम अपनी चेयर से खुश हो? हाँ। एक्चुअली हम अदला बदली करते हैं। ठीक है। लाइक कीजिए अगर आपको लगता है कि मैंने सही चेयर चूज और की। सब्सक्राइब कीजिए अगर मैंने सही चूज की। और 3, 2, 1।